गाइस देखिए ये दोनों भालू कैसे एक दूसरे के साथ पकड़म पकड़ाई खेल रहे हैं। दैट्स गजब। दोस्तों देखिए हाथी का बच्चा कितना क्यूट है। आजकल बिल्लियां भी इंसानों की तरह खर्राटा मारने लगी हैं। दैट्स अमेजिंग। गर्लफ्रेंड की शादी का रिसेप्शन अटेंड करने के बाद बेचारे का हाल देखिए।